अच्छा जी, कल मैंने इस बच्चे की वीडियो अपलोड की थी सेल के लिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्चा सेल हो गया है और आज इसको कार्गो कर रहे हैं सियालकोट के लिए। तो शहबाज भाई के पास जाएगा। शहबाज भाई, बच्चा आपका लोड कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह ये सुबह फर्स्ट टाइम आपके पास पहुंच जाएगा। बाकी वीडियो बनाने का मकसद ये, किसी भाई दोस्त को अगर मुंदरे छतरे चाहिए, शौकीन हजरात है, तो वो रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आरिफ गोट फार्म पे आप दोस्तों को नायाब चीज़ें और बाएतमाद दी जाएंगी। इसी के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखें और हमें इजाज़त।